Okay, students, are you able to see the screen? Yes. Okay. So, if you have any problem in this chapter, writing in the city life, you can ask me. No. Okay. So, हमने ये कल चैप्टर कंप्लीट कर लिया था. आज इसके टेकअवे पॉइंट्स जो है वो डिस्कस कर लेते हैं. नोट्स, टेकअवे नोट्स. A great civilization flourished in Mesopotamia around 5000 BCE. एक great civilization जो है अच्छे से फली फूली है Mesopotamia की करीब 5000 BCE में. Mesopotamia is the modern Iraq. Mesopotamia जो है वो आज का इराक है, मतलब पहले Mesopotamia था और आज में जो हम इराक के नाम से जगह जानते हैं वो यही जगह है. Originally Mesopotamia is a Greek word which means the land between two rivers. Originally ये Mesopotamia जो है ये एक Greek word है जिसका मतलब होता है दो नदियों के बीच की जमीन. Tigris and Euphrates were the two main rivers between which the civilization of Mesopotamia flourished. Tigris और Euphrates जो हैं, वो दो main rivers थी जिसके बीच में ये land जो है flourish करा है. ठीक है, civilization जो है properly flourish करी है. Mesopotamia is a flat plain. The excavation work started here about 150 years ago. Mesopotamia जो है वो एक flat plain है और यहाँ पर excavation शुरू हुआ था करीब 150 साल पहले. Sumer region was the lower part of the Mesopotamian civilization. Sumer region जो है वो Mesopotamia का निचला हिस्सा है. It was the heart of the civilization. ये civilization का heart यानी कि important हिस्सा है. Sumerians were the first to develop a civilization in Mesopotamia. That is why the civilization has been named after them. That is Sumerian civilization. Sumerians जो है सबसे पहले developed हुआ था इस civilization में Mesopotamia के, और यही civilization जो है इसके नाम के पीछे ही रखी गई है, जानी जाती है Sumerian civilization के तौर पे. As per excavations, there were three types of cities in Mesopotamia. अब excavation के हिसाब से देखा जाए तो वहाँ पे तीन तरह की cities हुआ करती थी Mesopotamia में. They were religious, commercial and royal cities. अब वो तीन जो categories हैं वो है religious, commercial और royal cities. Ur, Lagash, Uruk and Mari were some of the most important cities of the Mesopotamian civilization. अब पांच cities हैं जो बहुत ही important cities हैं Mesopotamian civilization की. Soil of Mesopotamia was very fertile but agriculture was threatened because of natural causes. यहाँ की मिट्टी तो काफी fertile थी लेकिन एग्रीकल्चरल के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे नेचुरल कॉजेस के कारण खेती बाड़ी को बहुत खतरा था. द क्रॉप्स ग्रोन वर वीट, बार्ले, पीज एंड लिंटल. अब यहाँ पर जो क्रॉप्स उगाई जाती थी वो बेसिकली कौन कौन सी थी? वीट, बार्ले, पीज और लेंटल जो है यहाँ पे उगाई जाती थी. मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन वॉज बेस्ड ऑन अ डेफिनेट प्लान. ये एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ में सिविलाइजेशन पूरी बसाई गई थी. इसका प्रॉपर प्लान जो है वो देख करके ही पता पड़ता है कि यहाँ पे पूरी प्रॉपर प्लानिंग करी है. There were three kinds of slaves that existed in Mesopotamian society. They were war prisoners, children sold by their parents, and those who failed to pay their debt, they were ill-treated. अब ये तीन तरह के यहाँ पे गुलाम देखने को मिलेंगे आपको मेसोपोटामियन सोसाइटी के अंदर. जो प्रिजनर्स थे, गुलाम मतलब कैदी थे वो, चिल्ड्रन जिनको उनके पेरेंट्स बेच देते थे, तीसरा जो कर्जे में डूब जाते थे वो स्लेव्स बनते थे और उनके साथ में बहुत बुरा व्यवहार किया जाता था. मेसोपोटामियन सोसाइटी कंसिस्टेड ऑफ थ्री क्लासेस, अपर क्लास, मिडिल क्लास एंड लोअर क्लास. यहाँ पे तीन तरह की क्लासेस होती थी, अपर, मिडिल और लोअर. रूलिंग क्लास द नोबल्स एंड द रॉयल पीपल एंड द हाई ऑफिशियल्स बिलोंग टू द अपर क्लास. अब जो रूलिंग क्लास होती थी इसमें आते थे सारे नोबल, रॉयल लोग और हाई ऑफिशियल्स जो थे वो सारे अपर क्लास के अंदर आते थे. Members of the upper class led a luxurious life. Members जो थे upper class के, उनकी जिंदगी जो थी वो बहुत ही luxurious थी. ठीक है, उनके पास में काफी ज्यादा luxuries थी. Merchants, traders, landlords, artisans, craftsmen belonged to the second class. Second class के अंदर आते थे व्यापारी, traders, merchants, landlords, artisans और craftsmen जो है ये सब आते थे second class के अंदर. Slaves belonged to the lower class. और जो लोअर क्लास के अंदर आते थे वो आते थे सीधे गुलाम. काउस, गोट्स, ऑक्सन एंड शीप वर द मेन एनिमल्स ऑफ द डोमेस्टिकेशन. घर में पाली जाने वाले जो जानवर थे वो थे काउ, गोट्स, ऑक्सन और शीप. अभी तक किसी भी पॉइंट में अगर आपको दिक्कत आई है तो आप लोग पूछ सकते हैं.
students? Am I audible to you? No, ma'am. Okay. Code of conduct was the greatest contribution of ये पॉइंट रहने देंगे हम, ये नहीं है इम्पोर्टेंट. क्यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट वाज़ द स्क्रिप्ट ऑफ मेसोपोटामिया. क्यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट जो है वो मेन स्क्रिप्ट थी मेसोपोटामिया की. मेसोपोटामियंस हैड ग्रेट इंटरेस्ट इन लिटरेचर. आल्सो गिलगामिश वाज़ देयर फेमस एपिक. इट वाज़ द वर्क ऑफ उरुक हु वाज़ द रूलर ऑफ मेसोपोटामिया इन 2700 BCE. मेसोपोटामियंस जो है उनका काफी इंटरेस्ट था लिटरेचर के अंदर, और गिलगामिश जो है वो बहुत ही फेमस एपिक है इनके टाइम का. और उरुक जो है वहाँ के राजा था जिसने ये सब चीजें पर काफी काम दिया था, मतलब काम किया था मेसोपोटामिया के अंदर. 2700 BCE में इसने रूल किया है. ठीक है. मेसोपोटामियंस वर इंटरेस्टेड इन द मैथमेटिक्स टू. मेसोपोटामियंस जो है वो काफी रुचि लिया करते थे, काफी इंटरेस्टेड थे मैथमेटिक्स के अंदर भी. सिक्स इंपॉर्टेंट नंबर्स हैव बीन फाउंड इन देयर न्यूमरल्स. कुछ छह इंपॉर्टेंट नंबर्स देखे गए उनके न्यूमरल्स में. बेबीलोनिया हैड एन इंपॉर्टेंट रोल इन द हिस्ट्री ऑफ मेसोपोटामिया. बेबीलोनिया जो उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है मेसोपोटामिया की हिस्ट्री में, जैसा कि हमने कल भी पढ़ा था. बेबीलोनिया को और काफी सारे अलग अलग असेरियंस हुए, अकाडियंस हुए, सारे लोग जो है आकर के उसको इन्वेड करते थे. इन्वेड एज एन इन्वेशन, कॉन्कर करने की कोशिश करते थे और फिर उसको रूल करते थे, क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट सिटी की तरह देखा जाता था उस समय में वर्ल्ड की. Temples of Mesopotamia also had much importance in the history of Mesopotamia. यहाँ के मंदिर भी काफी important रहे हैं इसके इतिहास में. Temples were center of religious activities. वहाँ पर सारी धार्मिक activities होती थी. These temples were dedicated to different gods and goddesses. यहाँ के मंदिर जो थे अलग अलग gods और goddesses को dedicated थे. समझ में आया किसी को कोई दिक्कत? No, ma'am. ओके. कुछ स्टूडेंट्स जो उन्होंने बाद में ज्वाइन किया है, अगर आपकी इस चैप्टर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है तो आप अभी इकट्ठी कर लीजिएगा. मैं ये इंपॉर्टेंट टर्म्स के बाद में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगी. इंपॉर्टेंट टर्म्स, मेसोपोटामिया, लैंड बिटवीन टू रिवर्स. इट इज मेड ऑफ ग्रीक वर्ड मेसोस मीनिंग मिडल एंड पोटामोस मीनिंग रिवर. वही जैसा कि हमने पढ़ा है, ये जमीन जो दो रिवर्स के बीच में उसके लिए बोला जाता है मेसोपोटामिया. ये ग्रीक वर्ड से मिलके बना है. डिविजन ऑफ लेबर इन दिस सिस्टम, ईच लेबर पर्सन इज गिवन अ पर्टिकुलर पार्ट ऑफ वर्क इन विच ही इज स्किल्ड. अब डिविजन ऑफ लेबर यानी काम कैसे बांटा जाता था, उस व्यक्ति के, उस लेबर, उस मजदूर के हुनर पर डिपेंड करता था कि उसको किस तरह का काम अच्छे से आता है. न्यूक्लियर फैमिली का कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत ज्यादा था. अ वेरी स्मॉल फैमिली कंसिस्टिंग ऑफ हस्बैंड वाइफ एंड देयर चिल्ड्रन. पति पत्नी और उनके बच्चों वाला कॉन्सेप्ट, न्यूक्लियर फैमिली वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे काफी ज्यादा फेमस था. क्यूनिफॉर्म द वेज शेप्ड सिंबल विच रिप्रेजेंट्स द सिलेबल्स एंड द साउंड ऑफ अ वर्ड. वेज शेप्ड सिंबल होता है जो रिप्रेजेंट करते थे इनके यहाँ के सिलेबल्स और साउंड किसी भी वर्ड का. स्टेलस स्टोन स्लैब्स विद इंस्क्रिप्शंस और कार्विंग. स्टेलस क्या है, पत्थर की स्लैब्स हैं जिन पे कुछ ना कुछ इंस्क्राइब्ड होता था, इंस्क्रिप्शंस होते थे या कार्विंग्स होती थी. सो दोज वर द इंपॉर्टेंट टर्म्स. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम इन the important terms and the takeaway points, you can ask me. किसी को कोई दिक्कत है तो आप लोग पूछ सकते हैं. और अगर दिक्कत नहीं है no, तो okay. अगर आपको चैप्टर के अंदर कोई दिक्कत आई है किसी भी पॉइंट के अंदर तो आप लोग वो भी पूछ सकते हैं पेज नंबर बता करके, किसी टॉपिक के अंदर आई है दिक्कत, क्योंकि हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, टेक अवे पॉइंट्स भी कंप्लीट कर लिए हैं. तो दिस इज द राइट टाइम टू आस्क ऑल ऑफ योर प्रॉब्लम्स. पूछ लीजिए. मैम. यस मैम, पेज नंबर 47 पे जो टॉपिक है एंड एन अर्ली आर्कियोलॉजिस्ट में सेकंड पैरा. एक मिनट रुकिए, 47 पेज पे चले जाएं. ओके. हाँ जी. इसमें सेकंड पैरा, नबोनिडस वाज द लास्ट रूलर ऑफ द इंडिपेंडेंट बेबीलोन, ये वाला. यस मैम, इसमें बोला गया है ऑफिस ऑफ हाई प्रिस्टेस लिए मैम. अच्छा, ओके, नो प्रॉब्लम. नबोनिडस जो है वो लास्ट रूलर थे जब ये बेबीलोन जो है बिल्कुल इंडिपेंडेंस आजाद था. इस पे किसी ने कोई कॉन्कर नहीं कर रखा था इसको, और ये नॉर्मली जो पहले से चली हुई आ रही थे, लोग रूल करते जा रहे थे, उन्हीं के ही वंश के थे. ठीक है. ही राइट्स दैट द गॉड ऑफ उर केम टू हिम इन अ ड्रीम. अब ये लिखते हैं कि इनको सपने में
वहां के जो देव हैं उर के, वो सपने में आए और उन्होंने बोला कि तुम यहाँ पर एक पुजारिन को अपॉइंट करो, प्रिस्टिस यानी कि पुजारिन को अपॉइंट करो टू टेक चार्ज ऑफ द कल्ट इन दैट एंशियंट टाउन इन द डीप साउथ. जो क्या लेगी, जो उसको अपॉइंट करने का मेन रीजन क्या दिया उसमें, ये दिया है कि वो उस कल्ट के लोगों का जो है, उस संप्रदाय के जो लोग हैं उनका चार्ज लेगी उस एंशियंट टाउन में, बेबीलोन जो है उस टाउन के अंदर, साउथ, डीप साउथ जो उसका डायरेक्शन है, वहां पे जाकर के वहां के लोगों को इस चीज के बारे में गाइड करेगी, या जो भी काम बोले गए हैं एक पुजारिन की जो भी ड्यूटीज होती है वो परफॉर्म करेगी. He writes, because for a very long time the office of high priestess had been forgotten. क्योंकि ये लिखते हैं, अब ये आगे लिखते हैं इसी चीज में कि भाई काफी समय पहले से ही वहां पे पुजारिन जो है वो अपॉइंट नहीं थी, या उनका जो पोजीशन थी उसको सब लोग भूल गए थे. अधिकतर क्या होता है मंदिरों के अंदर जो है पुजारी को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, आपने बहुत कम देखा होगा कि कहीं आपको पुजारिन भी मिल जाए. तो वही चीज को पोर्ट्रे करते हुए, इंडिकेट करते हुए इन्होंने बोला है कि काफी समय से वहां पर कोई प्रीस्टेस अपॉइंट नहीं है, तो मेरे को भगवान सपने में आया और उन्होंने बोला कि तुम उसको अपॉइंट करो एक प्रीस्टेस को, जो वहां के लोगों का जो पूरी ड्यूटीज है, एक प्रीस्टेस की जो ड्यूटीज होती है उसको परफॉर्म करेगी. हर कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स नाउ वेर इंडिकेटेड, आई बिथॉट माई सेल्फ डे आफ्टर डे. अब उसके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या क्या होने चाहिए, पुजारिन के अंदर क्या क्या फीचर्स होने चाहिए, क्या क्या चीजें होनी चाहिए, वो मैं रोज सोचता हूँ. हर दिन जो बीतता है मैं उसके बारे में वो सोचता रहता हूँ. फिर वो लिखते हैं, देन ही सेज ही फाउंड द स्टेले ऑफ अ वेरी अर्ली किंग हुम ही whom we today date to date about 1150 BC and saw on that stele the carved image of the priestess. अब ये देखते हैं कि भाई एक स्टेले करके जो पुराने जमाने के राजा हुआ करते थे, जिनके बारे में आज भी इनके समय में चर्चा होती है, उनकी एक इमेज है जिसके ऊपर प्रीस्टेस जो है वो कार्व्ड आउट है. ठीक है, एक पुजारिन की इमेज जो है वो कार्व्ड आउट है. He observed the clothing and the jewelry that was depicted. अब ये उस राजा की जो इमेज है उस पर एक प्रीस्टेस जो बनी हुई है उससे ऑब्जर्व कर रहे हैं अच्छे से कि किस तरह के कपड़े पहने, किस तरह की ज्वेलरी जो है उस पर दिखाई गई है. This is how he was able to dress his daughter for her consecration as priestess. और इसी तरीके से वो लायक बने कि भाई वो अपनी बेटी का कॉन्सिक्रेशन यानी कि उसको उपाधि दें वो प्रीस्टेस की, उसको अपॉइंट करें हाई प्रीस्टेस की करें, और उसको क्या कपड़े पहनाने हैं और किस तरह की ज्वेलरी उसको देनी है वो उन लोगों, वो इन्होंने डिसाइड किया उस इमेज से. तो बेसिकली हुआ क्या है यहाँ पर, यहाँ पर एक व्यक्ति, एक राजा है जो कि एक बेबीलोन के राजा है और इंडिपेंडेंट बेबीलोन है उस समय में, लास्ट रूलर रहे हैं ये उसके. उनको सपना आया, भगवान ने उनको ऑर्डर दिया एक पुजारिन अपॉइंट करो. अब ये उस चीज के अंदर बहुत ज्यादा खो गए कि भाई किस तरह की इमेज होनी चाहिए, किस तरह के कपड़े होने चाहिए, किस तरह की ज्वेलरी होनी चाहिए, क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होने चाहिए. तो इनको सबसे सही अपनी बेटी लगी कि मैं मेरी बेटी को ही अपॉइंट करूंगा एज एन पुजारिन, और उसको किस तरह के कपड़े पहने वो इन्होंने एक पुराने जो राजा रहे हैं इनसे पहले का जो समय रहा है स्टेले करके, उनकी एक इमेज जो है उसको इन्होंने पोर्ट्रे करते हुए उस प्रीस्टेस से मैच करा, और वैसी ही आभूषण और वैसी ही ऑर्नामेंट्स और क्लोदिंग जो है वो पहना दी. समझ आया आप? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, बेटा. और बताइए किसी और को कोई दिक्कत आई हो टॉपिक में किसी इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप लोग पूछ सकते हैं. You can use the chat option to reply students. Students, am I audible to you? Yes, ma'am. Okay. So, Samiksha, Arpit and Chitwan, what about others? Ayushi, Bhumika, Sahil. आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आई है तो एटलीस्ट ये courtesy रखें कि आप बता सकें कि नहीं मैम कोई दिक्कत नहीं है, हिंदी में भी पूछ सकती हूँ मैं और इंग्लिश में भी बोल ही रही हूँ. मैम, यस मैम, ऑन पेज नंबर 39. ओके, लेट मी ओपन इट. यस, पेज नंबर 39.
the seal and urban artifact. I suppose I gave you this one as homework, didn't I? If not, then okay. Seal and urban artifact in India, early stone seals were stamped. पहले के ज़माने में इंडिया के अंदर stones जो हैं वो seal की तरह use किए जाते थे. In Mesopotamia until the end of the first millennium BCE, cylindrical stone seals pierced down the center were fitted with a stick and rolled over wet clay so that a continuous picture was created. Mesopotamia के अंदर क्या होता था? जब first millennium end हुआ, तब तक यहाँ पे cylindrical stone steel सिलेंड्रिकल फॉर्म में आपको स्टोन स्टील देखने को मिलेगी, वो बनाई गई थी और उसमें वो क्या जोड़ते थे, उसको एक स्टिक से जोड़ देते थे और फिर उसको गीली मिट्टी जो होती है क्ले उसके ऊपर रोल डाउन करते थे जिससे कंटिन्यूस पिक्चर बन सके. दे वर कार्व्ड बाय वेरी स्किल्ड क्राफ्ट्समैन एंड समटाइम्स कैरी राइटिंग द नेम ऑफ द ओनर हिज गॉड हिज ऑफिशियल पोजिशन एक्सेट्रा. अब इसके अंदर सील के अंदर क्या कार्व्ड आउट था, क्या उकेरा हुआ था इसमें, ये एक तो बेसिकली हुनरमंद जो क्राफ्ट्समैन थे उन्हीं के द्वारा काम किया जाता था और कई बार इसमें लिखावटें भी होती थी कि भाई इसको बनाने वाला ओनर कौन है, उस भगवान कौन है उसके, या ऑफिशियल उसकी पोजीशन क्या है, इस तरह की चीजें भी इस पर कार्व्ड आउट थी. तो जब वो ये रोल करते थे ऐसी गीली मिट्टी वाले स्लैब पर तो वो उसमें वो चीजें भी छप जाती थी. अ सील कुड बी रोल्ड ऑन क्ले कवरिंग द स्ट्रिंग नॉट ऑफ अ क्लोथ पैकेज ऑफ द और द माउथ ऑफ अ पॉट कीपिंग द कॉन्टेंट सेफ. अब ये जो सील है इसको क्ले के ऊपर, क्ले कवरिंग द स्ट्रिंग नॉट, एक नॉट जो होती है कपड़े की पैकेज जो होता है उसको मुंह से उसको कवर करके, और फिर वो भी उस पर भी ये कई बार छाप देते थे, कपड़े पर भी छापाई होती थी इसकी. कीपिंग द कॉन्टेंट सेफ, जिससे वो कॉन्टेंट जो गीली मिट्टी पे छापा है उसको फिर कपड़े से कवर कर देते थे जिससे वो सेफ रहे. व्हेन रोल्ड ऑन अ लेटर रिटन ऑन अ क्ले टैबलेट इट बिकेम अ मार्क ऑफ ऑथेंटिसिटी. जब ये किसी क्ले टैबलेट के ऊपर रोल किया जाता था, लेटर लिखा जाता था, तो ये उसको एक ऑथेंटिसिटी यानी कि हाँ ये बिल्कुल सही है, ऑथेंटिक चीज है, वैलिड चीज है, उसकी तरह देखते थे. So the seal was the mark of a city dweller's role in public life. तो जो सील थी वो क्या थी, एक हिस्सा थी किसी भी सिटी के अंदर घूमने वाले जो पब्लिक लाइफ के अंदर चीजें होती हैं उसके लिए एक उसका एक इम्पोर्टेंट हिस्सा थी. समझ में आया? Yes, ma'am. Okay. So anybody else, किसी और को कोई दिक्कत तो आप लोग पूछ सकते हैं. So I suppose किसी को कोई दिक्कत नहीं है. So yes, Samiksha, yes please, बोलिए. No ma'am. Okay. So that's it for today. हमने आज इसको complete कर लिया है. इसके takeaway points भी complete कर लिए हैं और साथ ही साथ हमने ये chapter भी complete कर लिया है. In tomorrow's class, जैसे कि आप देख सकते हैं, are you able to see the screen? Syllabus दिख रहा है? Yes ma'am. Yes ma'am. हाँ, तो यहाँ पर हमने फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द टाइम एंड द अर्ली सिटीज यानी सिटी लाइफ जो है हमने कंप्लीट कर लिया है. कल हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो हमारे सेक्शन बी से होगा, वो है एन एम्पायर अक्रॉस द थ्री कॉन्टिनेंट्स. ठीक है, ये वाला चैप्टर जो है कल हम ये स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री के अंदर. ओके, सो दैट्स इट फॉर टुडे. आज हम इतना ही करेंगे. हैव अ नाइस डे अहेड स्टूडेंट्स. गॉड ब्लेस यू ऑल. स्टे फिट, स्टे हेल्दी. थैंक यू मैम. वेलकम.